स्वागत है। तो हम आज अनबॉक्सिंग करने वाले हैं एक ईयरफोन की और आपको रिव्यू भी दिखाएंगे। चलिए शुरू करते हैं। और ये देखिए हमारा ईयरफोन, ये देखिए कितने अच्छे बॉक्स में पैक है और इसका नाम है बोट साउंड एस फंक। तो चलिए इसे खोलते हैं और ये कुछ ऐसे खुल गया, तो हम इसे भी खोल लेते हैं। ये देखिए ये हमारा ईयरफोन, हाँ ये देखिए थोड़ा फट गया है। ये देखिए ये हमारा ईयरफोन, ये देखिए, और ये ऐसे खुल गया कुछ ऐसे। ये देखिए ये एक्स्ट्रा ईयरबड्स मिलते हैं। अगर आपके कान में सूट नहीं होता तो आप इसे अपने हिसाब से चेंज भी कर सकते हैं। तो चलिए हम इसे मोबाइल में लगा कर देखते हैं। तो ये देखिए ये हम, और ये देखिए कुछ ऐसे हमने इसे घुसा दिया, ये देखिए, और ये देखिए हमने इसे मोबाइल में लगा दिया और ये देखिए एयर कनेक्ट आ रहा है। तो हम इसे भी खोल लेते हैं ताकि आप इसे अपने हिसाब से छोटा भी कर सकते हैं। तो हमने इसे खोल लिया, तो चलिए इसे ऑन करते हैं और ये हमारा ऑन हो गया। चलिए इसे आवाज़ में टेस्ट करके देखते हैं। और ये देखिए इस ईयरफोन का बहुत अच्छा साउंड है। अगर आपको पसंद आए तो आप इसे अमेज़न से ऑर्डर कर सकते हैं। और ये देखिए इसका प्राइस है 999। कुछ ऑफ़र चल रहा था इसलिए मुझे 499 में मिल गया। अगर आज का वीडियो यहाँ पर ही ख़त्म होता है। इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और लाइक कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स को शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। आज का भी जय हिंद, जय भारत, बाय बाय।